दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे खर्राटे से कैसे छुटकारा पाए। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। खर्राटे लेना बहुत बुरी समस्या है। ये खुद को तो नुकसान पहुंचाती ही है, साथ ही आपके पास में सोने वाले व्यक्ति की नींद भी खराब कर देती है। आइए जाने कुछ घरेलू उपाय के बारे में जिनसे आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। खर्राटे खराब लगते हैं वह तो अलग बात है, पर ये हेल्थ के लिए बहुत खतरनाक होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को ज्यादा खर्राटे आते हैं तो सोते सोते उसकी सांस रुक सकती है और इससे मौत भी हो सकती है। इसका जड़ से उपचार डॉक्टरों के पास भी नहीं है, लेकिन कुछ व्यायाम व प्राणायाम व घरेलू नुस्खे होते हैं जिनके जरिए स्लीप एपनिया से छुटकारा पाया जा सकता है। आइए जाने इसी के बारे में। स्नोरिंग यानी खर्राटे लेना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पूरी दुनिया में हर 5वां व्यक्ति खर्राटे लेने की बीमारी से ग्रसित है। आप सबके लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि खर्राटे हमारी नोचनाक की वजह से नहीं बल्कि गले में सांस की नली बंद हो जाने से होती है। जब आप रात को सो जाते हैं तो आपका निचला जबड़ा पीछे की तरफ गिर जाता है और आपकी सांस की नली को ब्लॉक कर देता है। इससे गले के पीछे सॉफ्ट टिश्यू वाइब्रेट होता है और हमें उसकी आवाज खर्राटों की तरह सुनाई देती है। इस परेशानी को स्लीप एपनिया के नाम से भी जाना जाता है। नींद में खर्राटे लेना के लक्षण में व्यक्ति के मुंह से सोते समय नाक से खर्राटे आती है, यानी खरखर घरघराहट की आवाज आती है। नींद में खर्राटे आने वाले रोगी एक गिलास गर्म गुनगुने पानी में शहद और हल्दी पाउडर डालकर रोजाना रात को सोने से पहले व सुबह उठने के बाद पिए। सिर्फ 4 दिनों तक इस उपाय को करने से रोगी को 50% आराम मिल जाएगा। इसके साथ ही जब तक खर्राटे दूर न हो जाए तब तक इसका सेवन करें। धीरे धीरे खर्राटे जड़ से ठीक हो जाएंगे। कपालभाति प्राणायाम और उज्जाई प्राणायाम, ये दोनों प्राणायाम नियमित रूप से रोजाना करने से खर्राटे से 100% छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद दोस्तों।